एक ऐसी चीज जिसे साइंस आज तक भी नहीं समझा पाई वो है जम्भाई। आपने भी योनिंग यानी जम्भाई तो ली ही होगी, यहाँ तक कि जानवर भी जम्भाई लेते हैं, सांप मछली ये सब भी जम्भाई लेते हैं। पर हम आखिर जम्भाई लेते क्यों हैं? ये एक बहुत ही अजीब सी बात है और शायद आपने यह पढ़ा भी होगा कि जम्भाई शरीर में ऑक्सीजन के लेवल के कम होने के कारण आती है और हम सभी आज तक यही सुनते आए हैं। पर मैं आपको बता दूं कि इसका कोई भी साइंटिफिक प्रूफ नहीं है, ये सिर्फ एक थ्योरी है। ये हमें फर्स्ट प्लेस से नहीं समझा सकती कि इस प्रोसेस की शुरुआत कहाँ से होती है और साथ ही यह बात भी कि जम्भाई कॉन्टेजियस क्यों है, मतलब वो एक दूसरे में क्यों फैलती है। आपने भी कभी तो नोटिस किया ही होगा कि जब वो जम्भाई लेता है तो उसे देखकर हमें भी जम्भाई आती है। ये एक्सपीरियंस सब लोगों ने तो नहीं, लेकिन आप में से कुछ लोगों ने जरूर किया होगा। वैसे ये एक्सपीरियंस आपने किया या नहीं हमें कमेंट करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।